हेलो गाइस, तो आज के इस वाली वीडियो में हम रूबिक्स क्यूब पे सुपर फ्लिप पैटर्न बनाना सीखेंगे। आप देख सकते हैं कॉर्नर सेंटर पीस मैच है और सारे एजेस अलग अलग फ्लिप हो चुके हैं, सारे में वही है। तो आज यही पैटर्न बनाना सीखेंगे। तो गाइस, इसके लिए आपको चाहिए होगा एक सॉल्व्ड क्यूब। ये पूरी तरीके से सॉल्व है। अभी किसी भी तरफ से पकड़ लीजिए। मिडिल लेयर को एक बार ऊपर और अपर लेयर को एक बार राइट की तरफ, ऐसे ही 4 बार करना है। एक बार हो गया, 2 3 4। इस वाली साइड को ऐसे पकड़ना है और सेम प्रोसेस 1 2 3 4। और अभी सेम इस वाले हिस्से को ऐसे पकड़ना है, 1 2 3 4। और आप देख सकते हैं कि सुपर फ्लिप पैटर्न बन चुका है। इधर इस साइड से, इस साइड से, इस साइड से, हर साइड से ये पैटर्न बन चुका है हमारे क्यूब में। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।